हेलो फ्रेंड्स, कुछ प्लांट्स की ब्यूटी उसकी फ्लावर से होती है, कुछ की पत्तियों से, रंग बिरंगी पत्तियां जो होती हैं। और कुछ प्लांट्स तो उसकी पत्तियों के टेस्ट से इतने अच्छे होते हैं। तो हर प्लांट्स की अपनी ब्यूटी है। ये है मिनिएचर रोज़, जो मेरा बहुत पसंदीदा फ्लावरिंग प्लांट है। गर्मियों में तो भर भर के फूल देता है और इतने इसमें फूल आते हैं। इसको धूप बहुत पसंद होती है। हाँ, मई जून की तीखी धूप से तो बचाना पड़ता है फ्रेंड्स। सर्दियों में भी फ्लावरिंग होती है अगर आप इसको धूप वाली जगह रखेंगे तो। अगर इसमें आप महीने में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे करते रहें। वैसे ये हार्डी प्लांट है, लेकिन कभी कभी कुछ कीड़ा लग जाता है इसमें, तो उससे बचाव होता रहेगा। और बहुत सुंदर प्लांट है, इसकी कटिंग भी लग जाएगी, अभी भी लग जाएगी। तो अभी आपको लगानी है तो लगा लीजिए। और फ्रेंड्स, ये इफोबिया मिली का प्लांट्स है। बहुत कांटे होते हैं इसमें, लेकिन इसके फूल इतने सुंदर होते हैं, पूरा भर जाएगा अभी सर्दियों में तो। और भी इसके फूलों का कलर ना डार्क ब्राइट कलर का हो जाएगा और बहुत ही प्यारे लगते हैं ये। तो इफोबिया मिली की कटिंग भी लग जाएगी, अभी भी आप लगा लें। इसको तेज़ धूप पसंद है। और फ्रेंड्स, इसमें पानी कम ही डालिए, ज़्यादा पानी इसको पसंद नहीं है। तो ये ऐसे ही खिलखिलाता रहेगा आपके गार्डन में। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। इतने सारे कांटे होने के बावजूद भी आजकल इसको लोग लगाना पसंद करते हैं। और आजकल तो इसकी कई वैरायटीज़ आ गई जिसमें कांटे भी कम होते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे कितने सारे प्लांट्स हैं। अब देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये कॉक्सक्यूम के प्लांट्स हैं। बहुत सुंदर लगते हैं, अपने आप ही गार्डन में बीजों से उगते रहते हैं। नाग चंपा की तो पत्तियां भी सुंदर होती हैं और फूल भी इतने सुंदर होते हैं। तो कैसी है ना इसकी कितनी ब्यूटी। और ये अबोली का प्लांट देखिए कितना सुंदर लगता है। इसके फूल इतने सुंदर होते हैं ना, बहुत मस्त। तो अभी इस प्लांट्स को जरूर लेकर आइए आप। इसकी कटिंग मिल जाए तो कटिंग्स भी लगा लीजिए। मेरे पास इसकी कटिंग्स भी लग गई हैं अभी इसकी तो इस तरह से फ्रेंड्स आपके प्लांट्स तैयार होते जाएंगे आपके पास, और सुंदर आपके गार्डन में ब्यूटी बिखेरते रहेंगे। अब देखिए, मैंने एक मेरे पास जो है ये अपनी फ्रेंड से लेके आई थी, रेड कलर की विनका की कटिंग्स भी लग गई है। गुलदाउदी की तो मेरे पास ढेर सारी कटिंग लग गई है इस बार। तो गुलदाउदी की इतने फूल आने वाले हैं ना गार्डन में कि पूरा गार्डन ही महकेगा जैसे। अडेनियम के देखिए सीड लग गए हैं मेरे पास, तो कटिंग भी लग जाती है। कटिंग भी लगाई है मैंने, और सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स। और लेंटाना तो इतनी ब्यूटी बिखेरता है, बस एक ही पौधा आप इसकी लगा लें तो उतने फूल आते हैं। गर्मियों में बहुत फूल देता है लेंटाना, कटिंग से लग जाता है। अभी इसकी कटिंग लगा लें, सर्दियों में थोड़ा डोरमेंसी में चला जाता है। अभी देखिए फ्रेंड, ये पैनसेटिया मैं ख़रीद कर लाई थी, पूरा ख़राब हो गया मेरा, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मेरा एक्सपीरियंस था। मैंने चिकनी मिट्टी और इसको टोकरी में और लगा हुआ था, उसको हटा दिया तो ये प्लांट मेरा ख़राब होने लगा। बस मैंने ख़राब होने नहीं दिया इसको। इतना महंगा प्लांट लेकर आई हूँ तो कैसे ख़राब होने दूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसकी कटिंग कर दी। इसकी पत्तियाँ नीचे से फूट आई हैं और मैंने इसकी कटिंग्स को जो है ना उसको मैंने लगा दिया। अब ये देखिए मेरे 3 प्लांट तैयार हो गए, इतने मस्त शानदार। तो इस प्लांट्स को भी जो है, इनकी कटिंग्स को जो है ये लग गई हैं, अब इनको मैं शिफ्ट कर दूंगी। तो अगर आपके पास भी पेंसिटिया प्लांट्स लाए हैं और आपके ख़राब हो रहे हैं लगे हैं तो तुरंत उसको अभी आप कटिंग्स भी लगा लीजिए। अगर वो ख़राब हो जाता है तो आपके पास प्लांट्स तो सेव रहेगा भैया। बहुत महंगा प्लांट है और इतना सुंदर प्लांट है, तो कैसे जाने देंगे हम अपने गार्डन से। और फ्रेंड्स, ये देखिए कितने सुंदर गुड़हल प्लांट अपनी ब्यूटी खेरते हुए गार्डन में नज़र आते हैं। पूजा में बहुत काम आते हैं गुड़हल के फूल। और अगर पूजा में ज़्यादा फूल चाहिए तो आप देसी गुड़हल की वैरायटीज़ लगा लीजिए। ये सारी जो वैरायटीज़ दिख रही हैं देसी गुड़हल की, ऐसे हाइब्रिड में भी बहुत फूल आते हैं, बट ये रफ़ एंड टफ़ है, इनमें तो बहुत फूल आते हैं। ये वाइट गुड़हल में तो कई बार 25-30 फूल एक साथ खिले रहते हैं। ये ज़मीन पर लगा हुआ है, बहुत फूल आते हैं इसके अंदर। और फ्रेंड्स, ये जो गुड़हल के प्लांट में उसकी पत्तियां ख़राब हो रही हैं, मुड़ रही हैं, सिकुड़ रही हैं ना, तो एक रामबाण औषधि है जो मैं बता रही हूँ, एप्सम साल्ट। उसका जो है 1 लीटर पानी में आधा चम्मच से भी थोड़ा कम लीजिए और स्प्रे कर दीजिए। इतना बढ़िया इसका आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मुझे ये एक्सपीरियंस मैंने कई बार करा है गुड़हल के प्लांट में। तो ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। अब ये देखिए कितना सुंदर ये लीफी प्लांट है पोलिका डोट का, लेकिन इसमें मिलीबग का अटैक हो गया, पत्तियां सिकुड़ने लग गई। और नीचे मैंने देखा तो इसके पीछे वो मिलीबग लगा हुआ था, तो अब इस पत्तियों को मुझे हटानी ही पड़ेगी। अब मैं इसमें नीम ऑयल का भी स्प्रे कर देती हूँ जो मेरे पास रखा हुआ है। तो देखते हैं कितने दिन में ये प्लांट सही होता है, क्योंकि अपने प्लांट्स को मैं ऐसे जाने तो दूंगी नहीं। इसकी कटिंग लगा लूँगी, इसको सेव तो ज़रूर करूँगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स अपने प्लांट्स की केयर कीजिए। और गेंदे की कुछ कटिंग्स लगाई थी, गुलदाउदी की कटिंग्स लगाई थी, लग गई हैं। और
कई तो मतलब बीज से भी गेंदे के पौधे मैंने लगाए, वो सारे बीज भी उग गए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये कटिंग का लगा हुआ है। और कटिंग्स तो गेंदे की 4-5 दिन में रूट्स भी आ गई थी मेरे पास। ये विनका की मैंने कटिंग्स लगाई थी, अपने फ्रेंड्स के यहाँ से मैं लेकर आई थी विनका की कुछ अलग कलर की कटिंग्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब ये है ना लीफ, ये पिपरमेंट का पौधा है, इसकी पत्तियों का टेस्ट इतना अच्छा है ना, आप खाकर तो इसको देखें, इसको ज़रूर अपने गार्डन में लेकर आइए। बहुत शानदार प्लांट है ये पिपरमेंट का। और ये देखिए फ्रेंड्स, विनका कैसे खिलखिला रहा है। तो विनका के जो है फ्लावर प्लांट तो आपको लगाने चाहिए ज़रूर। कटिंग्स भी लग जाती है। ये साइप्रस की बेल मैंने बीजों से उगाई है, बहुत जल्दी उग जाती है। अगर आपको बीज मिल जाते हैं तो इसके बीजों से उगा लीजिए, बहुत सुंदर फूल होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे रंग बिरंगी पत्तियों वाला जो इस प्लांट्स को देखिए कैसे अपनी ब्यूटी बिखेर रहा है ये। तो कईयों की ब्यूटी पत्तियों से है। अब बेबी टियर देखिए कितना ग्रीन है, इसकी छोटी छोटी पत्तियां इतनी सुंदर और शाइनी लगती हैं। और ये देखिए अब एक इसकी पत्ती का टेस्ट देखिए। ऑल स्पाइस प्लांट का ये जो है पौधा है, ऑल स्पाइस प्लांट है। बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट होता है पत्तियों का। और एक कॉप्सिकम तो अपने आप ही उगते रहते हैं। और ड्रेसिना की कटिंग्स लगाई थी, कितनी बड़ी हो गई हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप भी जो है पौधे लगाते रहिए, अपने गार्डन की ब्यूटी बढ़ाते रहिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और फ्रेंड्स मेरे ये ऑल स्पाइस प्लांट का मैंने वीडियो बनाया था, वो भी ज़रूर देखिए। अपने गार्डन में पिपरमेंट का प्लांट, ऑल स्पाइस प्लांट ये ज़रूर ऐड कीजिए। तो इससे क्या होता है कि आपको आपकी हेल्थ का भी बेनिफिट मिलता रहेगा। कुछ ऐसी चीज़ें छोटी छोटी सी जिससे हेल्थ बेनिफिट मिले लीफी प्लांट से, वो अपने गार्डन में आप ज़रूर लगाइए। तो थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स।